जोर शोर से, डाले टूटी है जकोर से, उड़ा घोंसला अंडे फूटे, किससे दुख की बात कहेगी, अब यह चिड़िया कहाँ रहेगी। हमने खोला अलमारी को, बुला रहे हैं बेचारे को, पर वह चींची कर आती है, घर में तो वह नहीं रहेगी, अब यह चिड़िया कहाँ रहेगी। घर में पेड़ कहाँ से लाए, कैसे यह घोंसला बनाए, कैसे फूटे अंडे जोड़े, किससे दुख की बात कहेगी, अब यह चिड़िया कहाँ रहेगी। वेरी गुड, क्लैपिंग करेंगे सब बच्चे। तो कितनी अच्छी कविता सुनाई। अब चलो अगला बच्चा।